Afternoon student, today I am going to start chapter 3, cleaning of food and separation of substances. First, in the previous chapter we have learned sources of food and components of food. What are the sources of food? Two main sources of food are plant and animals, and plant is called the primary producer and animals is called consumer. And what are the components of food? Components of food are carbohydrate, protein, vitamin, mineral, fat, etc. And the dietary fibers were water and roughage. Now in this chapter we will learn how to clean the food and how the separation of substances take place. There is a flowchart. With the help of flowchart I am explaining, and in detail we will explain it further. Method of separation of what? Solid to solid. How we will separate solid to solid? By the method of harvesting, threshing, winnowing, hand picking and sieving. And insoluble solid plus liquid, how we will separate? With filtration, sedimentation and decantation. And soluble solid plus liquid, how we will separate? Evaporation, condensation. And how we will separate liquid plus liquid? By separating funnel. Again I am explaining this method of separation. Solid plus solid, how we will separate? Through harvesting, threshing, winnowing, hand picking and sieving. And insoluble solid plus liquid, how we will separate? Through filtration, sedimentation and decantation. And soluble solid plus liquid, how we will separate? Through evaporation and condensation. And liquid plus liquid, how we will separate? Through a separating funnel. This all we will detail in this chapter. Why there is need of cleaning of food? Many edible things coming from nature are used as fruit, like plums, cherry, guava and eaten after washing. We are having many fruits which we are eating raw, kacha khate, but what we have to do? We have to just first wash them with water and then we are eating. Like fruit, which fruit we are eating? Many fruits, there are many fruits, but few examples are there. Plums, cherry, guava are eaten after washing. And but on the other hand, what vegetable needs? Vegetable needs washing, peeling and chopping before cooking. और हमारी सब्जियों को हम लोग क्या करते हैं? पहले धोते हैं, फिर उनको काटते हैं, देन आफ्टर फिर उनको काटते हैं, छीलते हैं, देन आफ्टरवर्ड वी आर कुकिंग देम. एंड सम सब्सटेंसेस लाइक शुगर एंड सॉल्ट आर अवेलेबल इन क्लीन एंड प्योर फॉर्म इन पैकेट. बट फॉर एग्जाम्पल लाइक शुगर एंड सॉल्ट, वी आर नॉट जस्ट देम क्लीनिंग देम, ऑल्सो वी आर नॉट क्लीनिंग देम, वी आर नॉट वॉशिंग देम, वी आर नॉट कटिंग देम. दे आर जस्ट अवेलेबल इन अ पैकेट इन द मार्केट एंड वी आर यूजिंग देम लाइक दैट ओनली. And grain needs separation of husk and other impurity before they reach in our kitchen. Grains means हमारे जो अनाज होते हैं, जो हमारा गेहूं होता है, जो हमारी दालें होती हैं, वो separation उनका भूसे से, that husk होता है ना, जो हमारा चारा भूसा होता है, उन सब से उनको separate करके then only they are reaching in our kitchen. फिर उसके बाद ही वो साफ सुथरी होकर हमारे किचन में आती हैं. Food from animal also need cleaning before cooking it. Like we are eating meat first of meat, so then meat also needs some cleaning, like removal of feather, पंख को हटाते हैं, बहुत सी हड्डियां हटाते हैं, बहुत सी मतलब अनवांटेड चीज उसमें से मीट में हटाते हैं, then only it become fit for cooking. Water also need cleaning for making it potable. वो पानी को भी साफ किया जाता है पीने से पहले. हम लोग जब पानी पीते हैं उसे भी हम लोग साफ करते हैं, साफ करने के बाद ही हम पानी पीते हैं. अदरवाइज बहुत सारी हमें डिसीज हो सकती हैं अगर हम पानी को साफ नहीं करेंगे. बिकॉज वाटर इज अ मिक्सचर ऑफ वेरी मैनी इम्प्यूरिटी, सो वी आर जस्ट क्लीनिंग द वॉटर बिफोर ड्रिंकिंग. फूड इज क्लीन टू, वाई वी आर क्लीनिंग द फूड? टू रिमूव अनडिजायरेबल कम्पोनेंट. जो हमारे अनडिजायरेबल कम्पोनेंट मीन्स क्या होता है? जो हमारे खाने में बहुत सी, हमारी दाल में देखा होगा छोटे छोटे कंकड़ आ जाते हैं, बहुत सी दूसरी चीजें भी मिक्स हो जाती हैं, तो जो हमारे यूज की नहीं होती हम उनको हटाते हैं. दैट इज नोन एज अनडिजायरेबल कम्पोनेंट. टू ऑब्टेन प्योर एंड यूजफुल कम्पोनेंट. जो हमारा प्योर, जो हमारी काम की चीज होती है, हम उसको ही ऑब्टेन करते हैं, उसी को प्राप्त करते हैं आफ्टर वॉशिंग एंड क्लीनिंग दैम. सो दैट दिस इज द दीज आर द टू नीड्स फॉर क्लीनिंग द फूड. रिमूव अनडिजायरेबल कम्पोनेंट एंड सेकेंड वन इज टू ऑब्टेन प्योर एंड यूजफुल कम्पोनेंट.
and now what is pure substances? A substances which include particle of one substance is called a pure substances. Pure substance वो होता है जो एक ही particle का एक ही component रखता है अपने पास, उसको हम लोग pure substance कहते हैं. For example, crystal of sugar, all particles are of the same size, color. जैसे for example हमारी sugar के दाने देखो, शक्कर के दानों में सारे particles same ही होते हैं, same color के होते हैं, same size के होते हैं, ऐसा तो नहीं कोई red color का है, कोई blue color का है, ऐसा नहीं. All are of white color. So this is the example of pure substances. Pure substances, a substance which include particle of one substance is a pure substance. इसलिए जो pure substance जो एक ही particle का एक ही चीज contain कर रही हो, दूसरी उसमें कोई mixture ना हो, that is known as pure substances. Now after that what come? Mixture. What is mixture? It consists of two or more different substances that are physically combined and can be separated into its component by physical means. जो मिक्सचर में क्या होता है, दो चीजें फिजिकल कंबाइन होती हैं, जैसे मतलब वी कैन सी देम, वी कैन टच देम, दैट इज फिजिकली हमें दिखाई देती हैं कि इसमें दूसरी चीज का मिक्सचर है और हम लोग उसको आसानी से सेपरेट कर सकते हैं. इट कंसिस्ट ऑफ टू और मोर डिफरेंट सब्सटेंसेस दैट आर फिजिकली कंबाइंड एंड कैन बी सेपरेटेड इनटू इट्स कंपोनेंट बाय फिजिकल मीन. उसे हम हाथों से अपने सेपरेट कर सकते हैं. एग्जाम्पल ऑफ मिक्सचर्स आर सॉलिड मिक्सचर. सॉलिड इज अ मिक्सचर, सॉलिड मिक्सचर, सॉलिड मिक्सचर के दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ सॉलिड मिक्सचर. सॉइल इज अ मिक्सचर ऑफ सैंड, पेबल्स, स्ट्रो, मेटल पार्टिकल एक्सेट्रा. जो हमारी, जो हमारा सॉइल होता है, जो हमारा रेत होती है, जो हमारी, तो वो किसका मिक्सचर होता है, उसमें क्या क्या चीजें मिली रहती हैं, उसमें सैंड पार्टिकल्स मिले रहते हैं, छोटे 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 पत्थर के टुकड़े रहते हैं, स्ट्रो रहता है, घास फूस रहता है, कभी कभार मेटल पार्टिकल्स भी रहते हैं. ये सारी चीजें हमारी, दिस इज द सॉइल कंसिस्ट हाउ मैनी थिंग्स, सैंड, पेबल्स, स्ट्रो, मेटल एक्सेट्रा. एंड फूड ग्रेन मे बी अ मिक्सचर ऑफ ग्रेन्स, स्ट्रॉ, सीड्स एंड फाइन पीसेस ऑफ स्टोन. हमारे जो फूड ग्रेन्स होते हैं, जैसे हमारा अनाज मान लो, गेहूं मान लो, और जैसे हमारी दालें मान लो, उनमें भी कभी कभार हमने देखा होगा छोटे छोटे घास फूस के टुकड़े भी रहते हैं, और उसमें छोटी छोटी दूसरे ग्रेन की सीड भी आ जाती है, छोटे छोटे स्टोन भी रहते हैं. तो ग्रेन इज ऑल्सो अ एग्जाम्पल ऑफ सॉलिड मिक्सचर, सॉरी, फूड ग्रेन इज ऑल्सो अ मिक्सचर ऑफ सॉलिड मिक्सचर. नाउ मल्टीग्रेन. मल्टीग्रेन इज अ मिक्सचर ऑफ डिफरेंट ग्रेन. मल्टीग्रेन मीन्स हमारे बहुत सारे अनाजों के मिक्सचर को हम लोग मल्टीग्रेन कहते हैं. दैट इज तो मिक्सचर ऑफ डिफरेंट ग्रेन्स. नाउ अनदर एग्जाम्पल ऑफ मिक्सचर इज लिक्विड मिक्सचर. Milk is a mixture of water and cream. Milk is also a mixture, but it is not seems to us that it is a mixture. It is white in color, but actually it is a mixture of water and cream. Tea in a cup is a mixture of water, sugar, milk and extract of tea leaves. आप लोगों ने देखा होगा हमारी चाय, it is also a mixture. उसमें हमारी कौन कौन सी चीजें रहती है, उसमें दूध रहता है, पानी रहता है, sugar रहती है and extract of tea leaves. और हमारे जो चाय की पत्तियां होती है उनका, उसके उसमें उनका रस भी रहता है. टैप वाटर इज अ मिक्सचर ऑफ प्योर वाटर विद सम फाइन इम्प्योरिटीज एंड डिजॉल्व सॉल्ट. जो हमारा नल का पानी होता है वो भी हमारा मिक्सचर होता है, थोड़ा उसमें पानी, प्योर वाटर भी रहता है, उसमें छोटी छोटी सी इम्प्योरिटीज भी रहती हैं और डिजॉल्व, उसमें बहुत सारा डिजॉल्व सॉल्ट भी रहता है. सो इट इज ऑल्सो अ, मिल्क इज अ एग्जाम्पल ऑफ लिक्विड मिक्सचर, टी इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ लिक्विड मिक्सचर एंड टैप वाटर इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ लिक्विड मिक्सचर. नाउ वॉट इज गैशियस मिक्सचर. Air is a mixture of different gases. Some of the gases in the air are nitrogen, oxygen, carbon dioxide and water vapor. We all know that air is a mixture of gases. Air is a mixture of gases. So what is, which gases are mixed in the air? Nitrogen, oxygen, carbon dioxide and water. So this is, air is also an example of gaseous mixture. And polluted is, air is a mixture of sulfur dioxide, nitrous oxide, methane, smoke and other gases. This is polluted air. Polluted air is a mixture of different polluted gases like sulfur dioxide, nitrous acid, nitrous oxide, methane, smoke and other gases. Now afterward, cleaning of farm product. How we will clean the farm product if we are getting from the field na, how? First what we are doing? First we are harvesting. Harvesting माने क्या होता है, जो हमारी खेत में फसल खड़ी होती है उसको हम काटते हैं, that process is known as harvesting. Cutting of mature crop from the field with hand or by using sickle और मैकेनिकली विद द हेल्प ऑफ हार्वेस्टर, देन इट वॉज ड्राइड इन द सन. क्या होता है हार्वेस्टिंग का मतलब, क्या होता है
कटिंग ऑफ मैच्योर क्रॉप, हमारी जो पकी हुई फसल है उसको काटते हैं, या तो हम अपने हाथ से काटते हैं या फिर हम मशीन के द्वारा काटते हैं विद द हेल्प ऑफ हार्वेस्टर, देन इट वॉज ड्राइड इन, उसके बाद हम उसको धूप में सूखने के लिए रख देते हैं. नाउ वॉट इज थ्रेशिंग? द प्रोसेस ऑफ सेपरेटिंग ग्रेन्स फ्रॉम द स्टॉक इज कॉल्ड थ्रेशिंग. थ्रेशिंग क्या है? इट कैन बी डन इन थ्री वेज, बाय बीटिंग स्टॉक विथ स्टिक ऑन द ग्राउंड. हम लोग क्या करते हैं, फसल को जमीन में डाल देते हैं, फिर उसको लकड़ी से उसको पीटते हैं, उसको कूटते हैं, फिर बाय अलाउइंग एनिमल्स उसको कूटते हैं, तो क्या होता है, हमारी जो स्टॉक्स होती हैं वो अलग हो जाती हैं और जो हमारे गेहूं होता है वो अलग हो जाता है. बाय अलाउइंग एनिमल लाइक बुलक टू ट्रैम्पल द स्टॉक, या फिर हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे बैल होते हैं उनको उस पर चलने के लिए उनको उस पर घुमाते हैं, उस पर चलाते हैं, ताकि हमारा स्टॉक से गेहूं की दाने अलग हो जाए. वाई यूजिंग मशीन, और वी कैन यूज थ्रेशर मशीन फॉर डूइंग दिस प्रोसेस. सो वन इज दैट हार्वेस्टिंग, सेकेंड इज थ्रेशिंग, नाउ थर्ड इज विनोइंग. विनोइंग मीन्स क्या होता है, जो हमारा आफ्टर थ्रेशिंग जो हमारे गेहूं अलग हो गए बट इट वॉज अ मिक्सचर ऑफ दैट हस्क एंड ग्रेन्स, दोनों चीजों का मिक्सचर है, वो हम किसके प्रोसेस से अलग करेंगे, वी कैन जस्ट सेपरेटेड विद द हेल्प ऑफ विनोइंग. विनोइंग क्या है, इट इज द मेथड यूज्ड टू सेपरेट लाइटर कंपोनेंट ऑफ अ मिक्सचर फ्रॉम द हैवियर वन बाय विंड और बाय ब्लोइंग एयर. ये क्या है, इस मेथड से क्या होता है, हमारे जो हैवियर पार्टिकल है और लाइटर पार्टिकल है, यानी हमारा हस्क और ये हमारे गेहूं दोनों मिक्सचर है, फिर हम लोग क्या करते हैं, इसको हम फैन लगा के इसको हम उड़ाते हैं, तो हमारा हस्क एक साइड अलग हो जाता है और हमारे गेहूं के दाने एक साइड अलग हो जाते हैं. दिस प्रोसेस इज कॉल्ड विनोइंग. इट इज यूज टू सेपरेट हस्क फ्रॉम द ग्रेन. इन इस प्रोसेस से हम लोग क्या करते हैं, हस्क को ग्रेन से अलग करते हैं. नाउ फोर्थ मेथड इज हैंड पिकिंग. हैंड पिकिंग मीन्स क्या होता है, द प्रैक्टिस ऑफ सेपरेटिंग अनडिजायरेबल सॉलिड सब्सटेंसेज एंड इम्प्योरिटीज फ्रॉम यूजफुल सॉलिड बाय हैंड्स. इसमें क्या होता है, हम अपने हाथ के द्वारा इन सब चीजों को हटाते हैं. जैसे हम अपने मान लो घर में हम चावल बनाते हैं, दाल बनाते हैं, तो हमारी मम्मी क्या करती है, उसको चावल को बिनती है ना पहले, दाल को बिनती है ना, तो दिस प्रोसेस इज कॉल्ड हैंड पिकिंग. हैंड पिकिंग से हम अनडिजायरेबल चीज को हटाते हैं. तो क्लीनिंग ऑफ प्रोडक्ट, फार्म प्रोडक्ट में हाउ मेनी थिंग्स वी जस्ट कम टू नो, हार्वेस्टिंग, थ्रेशिंग. हार्वेस्टिंग मीन्स जस्ट कटिंग द मैच्योर crop, threshing means separating that mature crop from the stalk, and winnowing means separating husk from the sheet, and hand picking means undesirable substance which are present in our grains we are removing by hand only, this is hand picking. And what is, and now fifth method is sieving. Sieving means kya hai, it is a method of separating component of a different sizes and components are dry. इसमें क्या होता है, सीविंग में हमारे दो कंपोनेंट होते हैं, दो कंपोनेंट के मिक्सचर होते हैं, लेकिन दोनों क्या होते हैं, सूखे फॉर्म में होते हैं, ड्राई फॉर्म में होते हैं, तो हम छान लेते हैं, एक हमारा बिल्कुल महीन होता है, एक हमारा थोड़ा बड़ा होता है, तो दिस प्रोसेस इज कॉल्ड सीविंग. सीविंग मीन्स किसी चीज को किसी चीज से छानना. सेपरेशन ऑफ अ सब्सटेंसेज फ्रॉम अ मिक्सचर. अब हम लोग मिक्सचर से सब्सटेंस को कैसे सेपरेट करेंगे. फर्स्ट मैथड इज फ्लोटिंग एंड सिंकिंग मैथड. This method is used to separate each of the two components from a mixture, both being solid. But separation of substances from mixture. First, we have learned that how we are just cleaning the farm product. Now, separation of substances from mixture. Floating and sinking method. In this, a process called floating and sinking method. This is the method of separation that which is two particle. One is lighter and one is that heavier. This method is used to separate each of the two components from a mixture, both being solid. But one float and one sink. क्या होता है, एक float करता है और दूसरा sink करता है. इसमें एक यानी पानी में बैठ जाता है, एक पानी के ऊपर तैरता है. ये इसका example हमारे घर में ही है. जैसे हम घर में दाल चावल बनाते हैं, in our home while we are preparing pulses and rice for cooking, it may include dust and straw. उसमें हमारी dust भी रहती है, छोटे मोटे घास फूस के particle भी रहते हैं. To remove it we place them in water. हम लोग उसको हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसे थोड़ी देर के लिए हम पानी में रखते हैं. स्ट्रॉ एंड हस्क फ्लोट ऑन वाटर एंड पल्सेस और राइस विल सेटल्ड इन वाटर बीइंग हैप्पी. तो स्ट्रॉ और हस्क क्या होता है, वो मतलब हल्के रहते हैं तो पानी में तैरते रहते हैं, और राइस और ये चावल और दाल क्या होते हैं, हैवी होते हैं, तो वो पानी के अंदर नीचे बैठ जाते हैं. फ्लोटिंग इम्प्योरिटी अलॉन्ग विथ मडी वाटर आर पोर्ड आउट, क्लीन ग्रेन इज लेफ्ट बिहाइंड. फ्लोटिंग इम्प्योरिटी जो हमारी तैरने वाली इम्प्योरिटीज होती है, वो पानी के थ्रू
हम उसको बाहर फेंक देते हैं और हमारी जो क्लीन और जो मतलब क्लीन ग्रेन दाल चावल जो हमारे सही रहते हैं, जो मतलब क्लीन होते हैं, साफ सुथरे होते हैं, वो पानी में वो नीचे की वो सेटल हो जाते हैं, तो इससे हमारा अब नाउ सेपरेशन ऑफ सोल्यूबल सोल्यूबल फ्रॉम इनसोल्यूबल एड अ स्पूनफुल ऑफ चॉक पाउडर इन अ ग्लास ऑफ वाटर। हम लोग क्या करेंगे, चॉक पाउडर एक ग्लास पानी में एक स्पून भर के चॉक पाउडर मिक्स कर देंगे। इट फॉर्म्स अ मिल्की सॉल्यूशन, उससे क्या बन जाएगा, व्हाइट कलर का मिल्की सॉल्यूशन बन जाएगा। इफ इट पार्टिकल्स रिमेन सेपरेटेड इट रिमेन सस्पेंडेड इन वाटर, उसमें क्या होगा, हम अलग ही दिखाई देगा हम लोगों को ग्लास के अंदर कि ये सॉल्यूबल नहीं हुआ है पानी में, वो पार्टिकल्स उसमें पानी में उसके तैरते हुए नजर आएंगे हम लोगों को। लीव इट फॉर सम टाइम्स, हम लोग उसको थोड़ी सी देर के लिए छोड़ देंगे। We will observe that chalk particles settle down at the bottom. हम लोग थोड़ी देर तक उसको क्या थोड़ी देर बाद हम लोग क्या देखेंगे, the chalk particles are settled at the bottom and pure water which was mixed it was just upside of the water. So there is a separation of chalk powder and water. It is insoluble in water. So this shows that it is insoluble in water. Separation of soluble from insoluble में what we have to do, add a spoonful. This we can do at our home also बेटा. Now you are free, you can, if you are having chalk pieces or chalk powder, you can just experimentally do it at your home. In a glass of water mix one chalk or chalk powder, then after sometimes keep in a transparent glass and observe it. You will find small tiny particles rotating in the glass, and after some time you will find that those chalk particles settle down at the bottom and water will come out upside. This shows that these both are insoluble in water. Now we will see do through activity how sugar sand is separated from a mixture. Some clean water, इसमें हम लोग क्या क्या लेंगे, what the material required, some clean water and a mixture of sand and sugar. हम लोग क्या लेंगे, हम लोग साफ पानी लेंगे और हमारा किसका मिक्सचर रहेगा, सैंड और शुगर का मिक्सचर रहेगा। अब इसमें प्रोसेस हम लोग कैसे इसको प्रोसीड करेंगे, प्रोसेस हमारी क्या है, टेक अ मिक्सचर एंड डिजोल्व दिस इंटू अ क्लीन वाटर। हम लोग मिक्सचर को लेके हम लोग इसको किस में डिजोल्व करेंगे, हम लोग क्लीन वाटर में डिजोल्व करेंगे मिक्सचर को। तो इसमें क्या होगा, अब व्हाट वी विल ऑब्जर्व दैट शुगर बीइंग सॉल्यूबल इन वाटर डिजोल्व इन वाटर। शुगर क्या है, पानी में सॉल्यूबल है तो पानी में डिजोल्व हो जाएगी। सैंड बीइंग इनसॉल्यूबल एंड हैवियर देन वाटर सिंक, सैंड हमारा क्या हैवियर है, इट इज इनसॉल्यूबल इन वाटर, सो सैंड हमारा क्या हो जाएगा, पानी में सिंक हो जाएगा। शुगर बीइंग सॉल्यूबल इन वाटर डिजोल्व इन वाटर। नाउ आफ्टरवर्ड व्हाट वी विल जस्ट पोर दैट शुगर सॉल्यूशन इन अनदर कंटेनर, इन अनदर वेसल वी विल पोर शुगर सॉल्यूशन इज पोर्ड इन अनदर वेसल, सैंड इज लेफ्ट बिहाइंड। सैंड हमारा क्या होगा, घर पे भी वी कैन ऑल्सो डू दिस ऑल्सो, वी कैन डू एट अवर होम। हम लोग थोड़ी सी रेत लेंगे, शुगर पानी लेंगे और शक्कर लेंगे, फिर हम लोग इनको घोलेंगे, तो वॉट हैपन, शुगर विल डिजोल्व इन वॉटर एंड वॉट इज लेफ्ट बिहाइंड वी विल कैप्ट कंटेनर फॉर सम टाइम्स, तो दैट सैंड पार्टिकल ऑल्सो सेटल डाउन। फिर हम लोग क्या करेंगे, दैट वी विल जस्ट pour it in another vessel. Sugar is separated from the sugar solution by the process of evaporation. फिर हम लोग evaporation का process करेंगे, उस process से क्या होगा, water just evaporate and the leaving behind the that sugar. तो we will either do it by heating the sugar solution or by keeping it in sun. So after some time what we will observe that white particles remaining in the vessel, remaining in the container is a sugar particle, and that water is evaporated by the process of evaporation. In this process what happened, to separate sugar and sand from a mixture, what the material required, clean water and mixture of sand and sugar. Take a mixture and dissolve this into a clean water. हम लोग क्या करेंगे, एक मिक्सचर लेंगे और इसको डिजोल्व करेंगे हम क्लीन वाटर में। शुगर बींग सॉल्यूबल इन वाटर डिजोल्व इन वाटर, शुगर हमारा पानी में सॉल्यूबल रहेगा तो वो पानी में घुल जाएगा। एंड सैंड क्या होगा, सैंड बींग इनसॉल्यूबल एंड हैवियर देन वाटर सिंक, सैंड हमारी इनसॉल्यूबल रहेगी तो वह हैवी होके पानी और नीचे पानी में सिंक हो जाएगी। शुगर सॉल्यूशन इज पोर्ड इन अनदर वेसल एंड सैंड इज लेफ्ट बिहाइंड, शुगर सॉल्यूशन को हम लोग दूसरे उसमें पोर कर लेंगे और सैंड हमारी बची रहेगी। शुगर सॉल्यूशन इज सेपरेटेड फ्रॉम दैट शुगर इज सेपरेटेड फ्रॉम सॉल्यूशन बाय द प्रोसेस ऑफ इवेपोरेशन, ऑल आर नोइंग दैट इवेपोरेशन। नाउ व्हाट इज द ऑब्जर्वेशन इन दिस एक्सपेरिमेंट, सैंड इज इनसॉल्यूबल सो इट सेटल एट द बॉटम, व्हाट वी हैव ऑब्जर्व, हम लोगों ने ये ऑब्जर्व किया है सैंड सॉल्यूबल नहीं है, दैट्स व्हाई इट सेटल डाउन इन द बॉटम व्हाइल शुगर इज सेपरेटेड फ्रॉम द सॉल्यूशन बाय द प्रोसेस ऑफ इवेपोरेशन।
By the sand is insoluble, so it settles at the bottom, while sugar is separated from the solution by the process of evaporation. Evaporation में क्या होगा? We will just keep the solution under the sun for some time, so water will just evaporate by the heat, and then if or either we can do, we can just heat it on the flame. So but in this, in that process also, water is just evaporated in the air. Now, what is the activity based on sedimentation and decantation? There are two more method of separation, that is sedimentation and decantation. Now, this activity based on sedimentation and decantation. इसमें हम लोग क्या लेंगे? What is the aim? To separate water, sawdust and sand from the mixture. Sawdust means क्या होता है? धूल मिट्टी होती है, that we call sawdust. Water, all are knowing water, what it is, and sand from the mixture. टेक अ बीकर. अब इसमें भी हम लोग क्या लेंगे? बीकर विद वाटर. हम लोग बीकर को लेंगे पानी के साथ. मिक्सचर ऑफ सैंड एंड सॉडस्ट. हम लोग इसमें किस चीज का मिक्सचर लेंगे? सैंड का और सॉडस्ट का मिक्सचर लेंगे. अब नाउ व्हाट इज द प्रोसीजर फॉर दिस? प्लेस द मिक्सचर ऑफ सॉडस्ट एंड सैंड इन अ वाटर इन अ बीकर. हम लोग इसको मिक्सचर को पानी में लेके उसको मिक्सचर को डिजोल्व करेंगे. अलाउ इट स्टैंड फॉर सम टाइम. उसको हम थोड़ी देर के लिए मतलब रखेंगे. उसके बाद व्हाट वी विल ऑब्जर्व? वी विल ऑब्जर्व दैट सैंड विल सैंड सिंक्स इन वाटर एंड सेटल डाउन एट सेडिमेंट्स. व्हाट वी कॉल दैट सैंड विच इज सेटल एट द वाटर, वी कॉल इट सेडिमेंट. सेडिमेंट्स बिकॉज इट इज अ सेपरेशन फ्रॉम दैट सॉडस्ट वाटर एंड द सैंड सेटल एट द वाटर एज अ सेडिमेंट. सॉडस्ट फ्लोट ऑन द वाटर. सॉडस्ट बींग लाइटर देन वाटर, सो इट फ्लोट्स ऑन द वाटर. वाटर अलॉन्ग विद द सॉडस्ट जेंटली पोर इन टू अनदर बीकर. फिर हम लोग क्या करेंगे? उस वाटर को जो सॉडस्ट के साथ में बचा है, वी विल पोर इट अनदर बीकर, लिविंग बिहाइंड वॉट वी लिविंग बिहाइंड? लिविंग बिहाइंड सैंड. हम लोग सैंड को दूसरे बीकर में छोड़ के जो पानी और सॉडस्ट बचा है, हम लोग दूसरे कंटेनर उसको ट्रांसफर करेंगे. एंड दैट प्रोसेस इज कॉल्ड डीकैंटेशन. वी कॉल दैट प्रोसेस डीकैंटेशन. Which is covered with a piece of fine cloth, taking care that sediment should not be disturbed. हम लोग उसको ऐसे pour करेंगे जो हमारे sand के particle हैं वो disturb ना हो और वो दूसरे beaker में रहें, और हम इसको pour करेंगे एक कपड़े से छानेंगे. So what will happen? Sawdust is left behind on a fine cloth. सॉडस्ट हमारी कपड़े के ऊपर रहेगी. क्लीन वाटर कम्स इन टू द बीकर. फिर उसके बाद जो हमारा साफ सुथरा पानी है वो बीकर में आ जाएगा. एंड सैंड इज ऑब्टेंड एज अ सेडिमेंट. और हमारा सैंड जो बचा है, जो हमारी लास्ट में बचा है, वो हमारा सेडिमेंट. सो इन दिस प्रोसेस वॉट टू प्रोसेस इज डन? सेडिमेंटेशन प्रोसेस ऑल्सो डन एंड डिकेंटेशन प्रोसेस इज ऑल्सो डन. ऑब्जर्वेशन. दो बोथ सैंड एंड सॉडस्ट आर सॉलिड एंड इनसॉल्युबल इन वॉटर. बोथ सैंड एंड सॉडस्ट आर सॉलिड एंड दे आर इनसॉल्युबल इन वॉटर. अब नाउ आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग इट अगेन द प्रोसेस ऑफ सेडिमेंटेशन एंड डिकेंटेशन. सेडिमेंटेशन मीन्स क्या होता है? जो पार्टिकल्स, हैवियर पार्टिकल विच आर सेटल डाउन एट द बॉटम, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड सेडिमेंटेशन. एंड वॉट हैपेंड इफ वी आर जस्ट पोरिंग एंड वी आर जस्ट सेपरेटिंग दैट लाइटर पार्टिकल वाई जस्ट डूइंग द प्रोसेस ऑफ फिल्ट्रेशन, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड डिकेंटेशन. So these both are clear, sedimentation and decantation in with the help of activities. Now what is miscible liquid and what is immiscible liquid? What is miscible liquid? Liquid which mix with one another and goes into solution are called miscible liquid. It means liquid which is mixing very gently, very, we can't see that, we can't see, we just show both the things as a mixture only. So that is called miscible liquid. मतलब इसका मतलब ये है, दोनों चीजें जब मिक्स होती हैं, ऐसे मिक्स होती हैं कि हमें पता ही नहीं चलता ये कौन सी चीज है, इसमें क्या क्या चीज का मिक्सचर है, that is called miscible liquid. इसका example क्या है? What is the example of miscible liquid? इसका example है solution of glycerin and water. Solution of glycerin and miscible liquid. Liquid which mix with one another and go into solution are called miscible liquid. Solution of glycerin and water. इसका मतलब what does it mean? It means when there is a mixture of two things but it is not visible to us, then it is called miscible liquid. What are immiscible liquid? Immiscible liquid which do not mix with one another are called immiscible liquid. In this both things are liquid but they are not mixing with one another, that is called immiscible liquid. Example of immiscible liquid is called what? Oil and water. For example,
take in a glass water and oil and mix it. What we will you will observe you we will observe that that oil is always floating on the water. So it is known as, so that's why we consider it as immiscible liquid. Loading. What is loading? It is a process to expirate sedimentation, especially of fine particles of impurities such as dust particles, which remain suspended in water for long time. Loading is a process. What is the process? It is a process to expedite the sedimentation. It means it is a process in which if we are doing the loading process in the water in a liquid, it is just making the process of sedimentation faster process. It is making, especially of fine particles of impurities such as dust particles, which remain suspended in water for long time. Dust particle होते हैं हमारे जो पानी में रहते हैं बहुत देर तक, तो उनको जल्दी से सेटल डाउन करने के लिए, जल्दी से सेटल करने के लिए वी आर यूजिंग द प्रोसेस लोडिंग. लोडिंग विच रिमेन सस्पेंडेड इन वॉटर फॉर लॉन्ग टाइम. टू रिमूव दिस पार्टिकल अ पीस ऑफ एलम फिटकरी इज मूव्ड अलोंग द सर्फेस ऑफ मडी वॉटर. वॉट हैपेंड, वी आर जस्ट टेकिंग फॉर एग्जाम्पल, वी आर टेकिंग मडी वॉटर. मडी वॉटर में वॉट वी आर डूइंग, वी आर पोरिंग द एलम एंड वी आर डिजोल्विंग द एलम. आफ्टर सम टाइम वॉट वी विल ऑब्जर्व, वी विल ऑब्जर्व दैट क्लेई पार्टिकल द डर्टी वॉटर सेटल एट द बॉटम एंड क्लीन वॉटर कम अपसाइड. सो to remove particle a piece of alum. Alum means what it is? Alum किसको बोलते हैं हम लोग? फिटकरी को बोलते हैं. Alum किसको बोलते हैं? फिटकरी को बोलते हैं. Is moved along the surface. For example, the place where there is no filter and where there is no RO. So what the people are doing where the dirty water is coming, they are just cleaning their water with the help of that फिटकरी only. They are dissolving that फिटकरी in a that drinking water, so that the pure water come outside and that dirty water settle down at the bottom. Is moved along the surface of the muddy water so that this dust particle can settle under water, leaving the clean water upside. So this is the loading process. In loading process, what we will do, first of all, you can do at home also. You will take muddy water in a container, and afterward what you will do, you will just dissolve alum. Alum means fitkari ko dissolve karna. Then after sometimes you will see that dirty water settle at the bottom and clean water come up on the in the basin. Now distillation process. It is a process of evaporation followed by condensation. Distillation is a process. What is that process? It is a process of evaporation followed by condensation. In distillation process, two process occur, but evaporation also and condensation also. In this process, on heating a liquid changes to vapor and then vapor immediately cool to get the liquid back. Isme kya hota hai? In this process mein, on heating a liquid changes, liquid is change, in this process mein, is ye process mein kya hota hai? Jab heat hota hai, liquid is heated, it is changing into vapor, then vapor immediately cool to get the liquid back. To vapor hamare cool ho jate hai, cool ho ke fir hame liquid wapas mil jata hai. Liquid se hi wo vapor bante hai. Again we get the liquid. Process of distillation is used in obtaining different component like petrol, kerosene, naphtha and other from the crude petroleum oil. From हम लोग पेट्रोलियम से अलग अलग प्रोडक्ट्स को निकालने के लिए डिस्टिलेशन का प्रोसेस यूज कर सकते हैं. व्हेन वी आर जस्ट taking this product from this petroleum, we are just using fractional distillation. Fractional distillation में क्या होता है, हमें पता होता है on which temperature we are getting petrol, on which temperature we are getting kerosene, on which temperature we are getting naphtha and other petroleum products. So this is called distillation product. What is magnetic separation? It is used to separate magnetic material from the mixture of magnetic and non-magnetic material. Magnetic separation क्या होता है? For example, there is a heap of that waste material. For example, in our home there where you have seen a landfill area. Landfill areas क्या होते हैं? जो हमारे मतलब हमारी सिटी से जाके बाहर बहुत सारे एरियाज होते हैं वेयर वी आर फिलिंग दैट ऑल दैट गार्बेज ऑफ अवर सिटी ऑफ अवर टाउन वेयर वी आर फिलिंग इट इन दैट एरिया. व्हाट वी आर यूजिंग ह्यूज मैग्नेट टू सेपरेट मैग्नेटिक मटेरियल फ्रॉम दैट गार्बेज सो दैट
हाँ, सो दैट इट कैन, सो इट कैन, फॉर एग्जाम्पल वी आर सीइंग इन डे टू डेज लाइफ, वी आर सीइंग ना दैट अवर दैट डोर टू डोर दैट गार्बेज कलेक्टिंग वैन इज कमिंग ना, सो वी आर जस्ट पोरिंग दैट अवर गार्बेज इन इट, सो वी आर पोरिंग एवरीथिंग, मिक्सचर मेटल ऑल्सो, नॉन मेटल ऑल्सो, पेपर ऑल्सो, एवरीथिंग वी आर पोरिंग इन इट, सो दीज गार्बेज वी आर गोइंग इन द लैंडफिल एरिया, सो इन द लैंडफिल एरिया वी हैव टू सेपरेट मैग्नेट फ्रॉम दैट सब्सटेंसेज, सो फॉर दैट वॉट वी आर डूइंग, इट इज यूज टू सेपरेट मैग्नेटिक मटेरियल फ्रॉम द मिक्सचर ऑफ मैग्नेट a non-magnetic material. So we can obtain our magnetic material from that non-magnetic substance. Now what is churning? It is a common method being used in our home to separate cream फ्रॉम मिल्क और द कर्ड. ये हमारे घर पे हम लोग क्या होते हैं, चर्निंग का प्रोसेस ये होता है, हम लोग मिक्सी में हम लोग अपने दही में से घी निकालते हैं, ऊपर से क्रीम निकालते हैं, फिर उसको मेल्ट करके उसमें से घी निकलता है ना हमारा, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड चर्निंग. उसको प्रोसेस ये कॉमनली हमारे घर पे हमारी मम्मी लोग निकालती हैं, कर्ड जमा देती हैं, फिर उसके बाद कर्ड का मठा बनाती हैं, उसमें से फिर वो क्रीम को सेपरेट करती हैं. After separating the cream, they are making that ghee from that cream. It is also done on commercial scale. वो commercial scale पे भी होता है, industries में भी होता है. We are getting that that milk, we are getting that ghee. Which ghee we are getting? Amul ghee we are getting. Many branded ghee we are getting na. So these are just obtaining by the process of churning from the milk only. Now we are having filtration process. What is filtration process? It is a finer process than sieving. Filtration process क्या है? बहुत ही फाइनल प्रोसेस है. इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, कपड़े का भी यूज कर सकते हैं, चलनी का भी यूज कर सकते हैं, हम लोग बहुत सी चीज का यूज कर सकते हैं. इन दिस प्रोसेस मिक्सचर ऑफ इनसॉल्युबल सॉलिड इन अ लिक्विड पास थ्रू द स्क्रीन. इसमें क्या होता है, दो चीजों का मिक्सचर होता है, एक इनसॉल्युबल सॉलिड रहता है और एक लिक्विड रहता है. तो इसमें क्या रहता है, स्क्रीन मीन्स क्या होता है, स्क्रीन या तो कोई पतली छलनी भी हो सकती है या कोई पतला कपड़ा भी हो सकता है या फिल्टर पेपर भी हो सकता है स्क्रीन मीन्स. तो इट इज अ फाइनर प्रोसेस देन सीविंग, यूज टू सेपरेट इनसॉल्युबल इम्प्योरिटी फ्रॉम द लिक्विड. इनसॉल्युबल इम्प्योरिटी मतलब जो इम्प्योरिटी उसके अंदर है बट इट इज नॉट सॉल्युबल, इट इज इनसॉल्युबल, हमें दिखाई दे रही है कि ये इम्प्योरिटी है. सो वॉट वी कैन डू, इट कैन बी सेपरेटेड इन दिस प्रोसेस. मिक्सचर ऑफ एन इनसॉल्युबल सॉलिड इन अ लिक्विड पास थ्रू अ स्क्रीन. स्क्रीन में भी अ फाइन स्ट्रेनर और अ पीस ऑफ क्लीन क्लॉथ और अ फिल्टर पेपर. वो क्या हो सकती है, या तो वो चलनी हो सकती है या कपड़ा हो सकता है. द इम्प्योरिटीज आर रिटेन ओवर द, फिर उसके बाद क्या होता है, इम्प्योरिटीज हमारी स्क्रीन के ऊपर रह जाती है और जो हमारी जैसे हमारी फाइन वो जैसे हमारी चाय है, फॉर एग्जाम्पल वी आर टेकिंग द एग्जाम्पल ऑफ अवर टी ओनली बट विच वी आर प्रिपेयरिंग एट अवर होम. तो हम लोग उसमें क्या होता है, उसमें टी लीव्स होती हैं, शुगर होती हैं, उसमें बहुत सारी चीजें मिक्सचर रहती हैं. तो उसको हम लोग छानने के लिए कैस का यूज करते हैं, उसको छानने के लिए हम लोग चलनी का यूज करते हैं ना. और फिर उसके बाद क्या होता है, जो क्लीन सब्सटेंस होती है, जो हमारी छनी हुई चाय होती है, नीचे हमारे कंटेनर में कलेक्ट हो जाती है. सो दिस इज द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ फिल्ट्रेशन विच वी आर डूइंग डेली एट अवर होम. यू कैन ऑल्सो ट्राई वाइल योर मदर इज प्रिपेयरिंग टी, सो गो देयर एंड पुट दैट छलनी ओवर देयर एंड दैट लिक्विड विल कम डाउन. इट इज अ प्योर, इट इज अ प्योर फॉर्म एंड दैट what is remaining over strainer, it is a filtrate, and what is that, it is a filtered liquid. Now what is evaporation, evaporation kya hota hai, what is evaporation process, a liquid changing into vapor is called evaporation. jo hamari liquid hoti hai wo vapor ke form mein convert ho jati hai, us process ko hum log kya bolte hain, evaporation बोलते हैं. इट हेल्प इन ऑप्टेनिंग अ सॉल्युबल सब्सटेंसेस फ्रॉम अ सॉल्यूशन. फॉर एग्जाम्पल हम अपने घर, अभी देखो अभी आजकल गर्मी है, आजकल धूप है, वी जस्ट कीप अ बाउल ऑफ वाटर ऑन अवर टेरिस, देन आफ्टर सम टाइम्स व्हाट वी विल ऑब्जर्व आफ्टर 1 or 2 hours दैट द बाउल वाटर विल इवेपोरेट ऑन द इन द एयर. And we can also separate that dissolved impurities from that. For example, जैसे salt dissolve in a water, we can just obtain salt from the water by the process of evaporation. Now what is crystallization? Formation of crystal of salt on evaporation of water from a solution of a salt is called crystallization. For example, crystallization में क्या होता है, जैसे हमारे पानी में salt का mixture हो, फिर उसका evaporation हो जाता है water के through, और जो हमें crystal particle में salt मिलती है, this process is called
क्रिस्टलाइजेशन. व्हाट इज कंडेंसेशन? चेंजिंग ऑफ वेपर इनटू लिक्विड ऑन कूलिंग इज कॉल्ड कंडेंसेशन. जैसे हमारे फॉर एग्जांपल वी आर टेकिंग द एग्जांपल, गुड एग्जांपल एट आवर होम ओनली. व्हाइल वी आर कुकिंग द फूड और व्हाइल वी आर डूइंग समथिंग, वी आर पुटिंग लिड ओवर द वेसल. व्हाट वी आर ऑब्जर्विंग? वी आर ऑब्जर्विंग दैट फाइन ड्रॉप्स ऑफ वाटर ऑन दैट डाउन साइड ऑफ दैट लिड ना. सो दैट इज दिस प्रोसेस इज कॉल्ड कंडेंसेशन. कंडेंसेशन में क्या होता है, लिक्विड वेपर में चेंज होके अगेन इट चेंजेस इनटू, ऑन कूलिंग इट चेंजेस इनटू लिक्विड. इट इज कॉल्ड कंडेंसेशन. एग्जांपल ऑफ कंडेंसेशन इज स्टीम ऑन कूलिंग चेंजेस टू वाटर. नाउ ऑल द प्रोसेस आई हैव एक्सप्लेन्ड एंड इफ यू आर हैविंग एनी प्रॉब्लम यू कैन कॉन्टेक्ट मी. थैंक यू.